बेस्ट मोर को इलेक्ट्रिक छड़ा आसते से लेंबू पानी तैयारी कर लेंबू चिपुड़ दे से लेंबू पानी दे आसवा बाबा नमस्कार गुड मॉर्निंग वेलकम करुच्ची मो समस्त को नीतीशार मामू ब्लॉग गोटे नुआ एपिसोड को एक्चुअली आज हूँ जेहेतु फ्राइडे तो से आज तो घर नॉनवेज आमर हो जो नॉनवेजटा कि समस्ते खाऊँ माँ को मत छाड़ी आज बाबा गोटे भाई गोटे गोटे पोड़ पिठा करेंगे हाथ में तो पोड़ पिठा प्रिपारेसन जहाँ जमी ग्राइंडिंग कराया चाउल फल आ जहाँ जहाँ तार इनग्रेडिएंट दरकार सब रेडी हो सारी बाबा हाथ में आज गोटे पोड़ पिठा हम आप तो समस्ते माँ हाथ पोड़ पिठा खाई ना बाबा हाथ पोड़ पिठा आज समस्ते आगे मुझे टेस्ट करेबी तो चलन जा डेरी न करी छात उपरको माँ बाबा गले मुझे सागर जी आने केमती पिठा करते आप देखिए चलतु तुम खाइल के भल लगुच एठू फल नहीं तुम हम पोड़ खाली मोड़ खाली अरे मुझे तटका बोली कहले बाबा कहले दे दे से खाओ तो ऊपर नष्ट हो काटी कोटा है दिया हेट पत्र खंडे आउ दियो काटी हैं ए ऊपर जो पिठा कर हेटा तो ये भल पत्र आ भल पत्र के सेइता ना थाउ एटा भल अठ एटा थाउ हेटा पत्र ना ना सुना हां दुआई नहीं ना रे आनिया पड़ो लगो छी हैं चिंता लगो हां लगो ऐसे बन से
तो सब स्टार्ट हो गलानी प्रिपरेशन सरीगला आबे हूँ आमर पिठापाई अपेक्षा करा पड़ो के समय देखा 1-1.5 घंटा भाया बस बोधे आ। खरा बोली केते गोड़ी उड़ुची केते बढ़िया बढ़िया पवन दे आम पिठा कर देखला गोड़ी उड़ुची एंचे सारा गोड़ी उड़ुची मत गोटेटा खाली क्लियर देखा। सागाने एबे पिठाटा को कटा हो सारी कारण जो अणाला तौक मुझे शोई पड़ी पिठाटा को छाड़ी पलि आसी देखु केते बढ़िया पिठा ये तो क्रंची क्रंची होता है मतलब बढ़िया लगे। आज बाबा हाथ तैयारी पिठा समस्त टेस्ट कर केते बढ़िया लगता बाबा सब बढ़िया बढ़िया पिठा करती। तो सांग मैंने एबे तो इवनिंग हो जाइए आपण तो मुझे देखी मु गला बेलू पिठा सब कटा सरीगला जो पिठा है से तो मुझे आसिक शोई पड़ी पिठाटा बसला आ गला बेलू बाबा तक काटी देती पूरा फुल पिठार फोटो भी उठे पारे आमती हुई हो आप देखिली तो आ समस्ते तो ये पिठा समस्ते खाई सारे मुझे खाई पेटे पलि आसी आबे तो समस्ते शोबा चलते कारण कल सका पुणी माँ जो हाथ खराब नाला कि तो से समस्ते जीवे से कुलेल जो हाथटा फिटेगा टे हाथर कंडीशन कौन अच्छी काली ही जना पड़ो भावुँ मुझे काली जी बोली कारण 2 थर गला मुझे जमार हाकू कहते तुम जीव कि मुझे हाँ ने तो जीवी तो से भावुँ कल माँ सहित जीवी बोली तो फाइनाली ब्लॉगटा मुझे एंड कर दूची काली पुणी गोटे नुआ ब्लॉग सहित आप जल्दी आसबि टाटा बाय बाय गुड नाइट आउ बाय।